हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपके अपने चैनल पी क्लासेस में। एसएससी सीएचएसएल 2020 का स्किल टेस्ट का जो आरटीआई की रिप्लाई है वो आ चुकी है। जैसा कि आपको पता है 1 जुलाई को आपका पेपर हुआ था, 1 जुलाई को आपका स्किल टेस्ट लिया गया था। उसके बाद आपकी अटेंडेंस आ गई है। अब आपको यहाँ से पूरा डिटेल पता चल जाएगा कि कितनी आपकी अटेंडेंस है और वैकेंसी भी आपकी कितनी है, पूरा हम बताएंगे। यहाँ पहले अटेंडेंस की बात करेंगे, उसके बाद वैकेंसी भी आपको बता दी जाएगी। तो यहाँ पे कितने लोग अटेंडेंस हुए पूरी हुई और इसके बाद आपकी टाइपिंग कब तक आएगी ये भी आपको पूरा डिटेल में बता दिया जाएगा, ठीक है। तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। देखिए यहाँ पर सबसे पहले अगर हम बात कर लेते हैं कि टोटल स्टूडेंट्स कितने थे जिन्होंने टाइपिंग के लिए जाना था। जो टोटल स्टूडेंट थे आपके टाइपिंग के लिए वो थे 28,133। कितने? 28,133 स्टूडेंट ऐसे थे जिनको टाइपिंग में जाना था। लेकिन जो अटेंडेंस रही है टाइपिंग की वो आपकी रही है 19,518 टाइपिंग की अटेंडेंस रही। और अगर परसेंटेज में इसकी बात की जाए तो ये 69.377 रहा है। ये परसेंटेज है आपका। कहने का तात्पर्य है लगभग 70 के आसपास आपकी परसेंटेज रही है किसका? अटेंडेंस का। क्योंकि मैं भी इसमें एब्सेंट रहा, क्योंकि मैं भी नहीं गया था। तो ये उसी हिसाब से ऑल ओवर मतलब बहुत से लोग ऐसे हैं जो CGL में हो गए हैं सिलेक्टेड और नंबर भी अच्छा था तो वो CHSL की टाइपिंग देने नहीं गए। तो यहाँ से कोई ना कोई थोड़ा सा कट ऑफ पर भी अफेक्ट पड़ेगा और ये सब चीज़ें बहुत ज़्यादा मायने रखेंगी। तो ये तो सब अटेंडेंस का खेल हो गया। अब यहाँ पे अगर बात करूँ कि आपका आपका टीयर स्किल टेस्ट का जो रिजल्ट है कब तक आएगा। देखिए आपका जो पेपर हुआ है वो 1 जुलाई को हुआ है। 1 जुलाई को पेपर हुआ है। जुलाई कंप्लीट यहाँ से कवर करेगा। यहाँ अगस्त भी आपका पूरा कवर करेगा, ठीक है। अगस्त भी पूरा कवर करेगा। इसके बाद आएगा सितंबर और सितंबर के मिड में आपका रिजल्ट आने के चांसेस बनेंगे। सितंबर मिड में आपका रिजल्ट आने के पूरे संभावना बनेगी। तो यहाँ स्किल टेस्ट का जो रिजल्ट की बात करूँ मैं यहाँ पे, तो आपका जो रिजल्ट है सितंबर मिड में आने के चांसेस पूरे रहेंगे। और अगर सितंबर मिड में अगर आपका रिजल्ट आता है, सितंबर मिड में आपका रिजल्ट आता है तो आप मान के चलिए जो आपका DB होगा वो DB होगा या तो फर्स्ट वीक ऑफ अक्टूबर से स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। फर्स्ट वीक ऑफ अक्टूबर से स्टार्ट हो जाएगा और अक्टूबर से ख़त्म हो जाएगा ये। इसके अलावा आपका अगर यहाँ पे हम सब बता देते हैं फाइनल रिजल्ट भी आपका कब तक आ सकता है। तो मान के चलिए जनवरी में आपका फाइनल रिजल्ट जनवरी शुरुआत में या दिसंबर लास्ट में आपका फाइनल रिजल्ट आपका आ जाएगा। दिसंबर लास्ट या जनवरी फर्स्ट वीक में आपका रिजल्ट आ जाएगा फाइनल। यहाँ फाइनल रिजल्ट की बात कर रहा हूँ यहाँ पर, ठीक है। तो ये आपका कुछ है, मैंने ये बताया रखा है। पहले भी एक वीडियो बनाई थी उसमें पूरा डिटेल में बताया था, लेकिन यहाँ मुझे लगा कि बता देना चाहिए दोबारा से, तो मैंने बता दिया। तो आपके यहाँ स्किल टेस्ट की बात करूँ तो स्किल टेस्ट का जो रिजल्ट है वो आपका मिड सितंबर में आ जाएगा। ये पक्की है, मिड सितंबर में आपका रिजल्ट आ जाएगा। तो आप लोग तैयार रहिएगा। जिनकी टाइपिंग अच्छी गई है उनका सिलेक्शन हो जाएगा। और DB के लिए वो तैयार है। DB में क्या क्या चाहिए होता है, कैसी चीज़ें ले जाने, कितना ले जाना पड़ता है, क्या क्या ले जाना पड़ता है, पूरा डिटेल में आपको बताएंगे, ठीक है। तो इस वीडियो में बस इतना ही। बाकी आप लोग लाइक शेयर चैनल को सब्सक्राइब करें। वैकेंसी तो आपको पता ही होगी, तो और वैकेंसी की डिटेल आएगी तो मैं आपको जरूर बताऊँगा। थैंक यू फॉर वॉचिंग।